बलौदा हरदी बाजार मार्ग पर चलने वाली ट्रकों से लगातार लूट की शिकायत ट्रक मालिकों ने पुलिस अधीक्षक से की है। पीड़ित ट्रक मालिकों ने आरोप लगाया है कि इस मार्ग पर लगातार लूट होने के बावजूद बलौदा पुलिस न तो कार्रवाई करती है और न ही मामले की शिकायत दर्ज करती है। ट्रक मालिकों ने सीधे तौर पर बलौदा थाना प्रभारी के ऊपर लुटेरों को संरक्षण देने का आरोप लगाया है। पुलिस अधीक्षक ने पूरे मामले की जांच का भरोसा पीड़ितों को दिया है। हरदी बाजार से बलौदा रोड में जो गाड़ियां चलती है उनसे पर डे लूटपाट कर रहे हैं। 5-7 गाड़ी को लूटते हैं ये लोग ट्रेलर को। ये करीब 2 साल से घटना हो रहा है और थाने में जाते हैं रिपोर्ट करने तो रिपोर्ट दर्ज नहीं करते हैं, ना आवेदन की पावती देते हैं। नहीं, आवेदन लेते हैं उसकी पावती नहीं देते हैं। एफआईआर करने के लिए बोलते हैं, एफआईआर नहीं करते हैं। ऐसा लगता है कि मतलब इनके संरक्षण में कार्य हो रहा है, पुलिस के संरक्षण में कार्य हो रहा है, बलौदा थाना प्रभारी के संरक्षण में कार्य हो रहा है। प्रतिदिन लूटपाट होता है हर गाड़ियों से, मतलब 5-7 गाड़ी पर डे लूटती है। वहाँ पे 8-10 की संख्या में आते हैं उन लोग और गाड़ी को रोक के उन लोग दिन दहाड़े भी कर लेते हैं ये काम। कोई वहाँ पे बंधन नहीं कि रात में ही करेंगे। इनका उतना मतलब हौसला बुलंद है कि रात दिन कुछ नहीं सोचते हैं, जब पाते हैं वो तब उनका मूड हुआ कर लेते हैं। मतलब नकाब लगाए रहते हैं मुंह में, ड्राइवर से मोबाइल, पैसा जो भी हो, डीजल, सबसे बड़ा टारगेट इनका डीजल रहता है। अब उनके संरक्षण में ही है ऐसा लगता है मेरे को। हम तो यही चाहेंगे कि ये सब लूटपाट बंद हो। बलौदा साइड चलने वाले कुछ ट्रक वालों ने आवेदन दिया है कि कुछ ड्राइवरों से लूटपाट की घटना या मारपीट की घटना हुई है, तो उसका जानकारी ली है। उन लोग पहचान अभी नहीं बता पाए हैं, लेकिन हम लोग प्रयास करेंगे कि ऐसे लोग की पहचान हो और उनके विरुद्ध प्रभावी कार्रवाई करें। इसके लिए थाना प्रभारी को निर्देशित किया जा रहा है। नहीं, ऐसा तो संभावित प्रतीत नहीं होता है कि थाना प्रभारी लूटपाट कराएगा। ये कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा आरोप है, लेकिन इसलिए अगर उनके साथ घटना हुई है तो जो भी अपराधी है उसको पकड़ में आना चाहिए और उसके लिए प्रभावी कार्रवाई करी जाएगी।